Good afternoon to my dear students and our respected guardians. In this lockdown period due to the epidemic COVID-19, our school has already provided you so many online classes in different subjects. I also provided you a English class. Today now I am going to provide you a English grammar class. So let's come to the topic. So dear students, in this class now I am going to providing you a lesson about chapter 1 and 2, common noun and proper noun. So students, in previous classes you all are know about the noun. Nouns are the naming words, names of peoples, persons, things, places, animals, birds, all are called nouns. Like school, your name also, your pet dogs, your pet cat's name, and your favorite places like Bhubaneswar, Cuttack, Delhi, all are naming words or nouns. So dear students, in previous classes you know about the nouns. In this class we know about the common nouns and the proper nouns. Common nouns, among these nouns some nouns are usually everyday usable nouns, like book, pencil, mother, father, temple, etc. Some names refer to common or everyday things or peoples, places or animals are called common nouns. Example मैंने यहाँ पे लिख दिए, आप लोग इसको पढ़ सकते हो. Next आया common noun, जैसे कि यहाँ पे book पे भी दिया है कुछ, toast, gift, pencil, teacher, mother, ये सब भी एक common noun है, आप इसको भी follow कर सकते हो. Then come to proper noun. Proper noun means the special or particular name of things, persons, peoples, etc. are called proper nouns. And remember students, proper noun always starts with capital letter, like this. Mahesh is a particular name of a people, so it starts with capital letter M. Like Odisha, O-D-I-S-H-A. Odisha is a name of a state, that means our state, so it starts with capital O. So dear students, proper noun always starts with capital letter. Proper noun always starts with capital letters. So dear students, आज हम जाने common noun और proper noun. Common noun जो daily usable होता है और common people का name होता है, जैसे कि man माना common noun है. म्यान है कॉमन नाउन. लेकिन अगर हम यहाँ पे किसी का नाम लिखेंगे, किसी लोग का नाम, जैसे कि अंकित, ये है प्रॉपर नाउन. लाइक दिस, मानो कि पेंसिल, PNCIL है कॉमन नाउन. लेकिन अगर लिखेंगे नटराज पेंसिल, ये हो जाएगा प्रॉपर नाउन, क्योंकि यहाँ पे एक पर्टिकुलर कंपनी का पेंसिल के, पर्टिकुलर ब्रांड के पेंसिल के बारे में बताया गया है, तो ये है प्रॉपर नाउन. सो डियर स्टूडेंट्स, आई थिंक यू ऑल आर अंडरस्टैंड माय क्लासेस एंड माय हिंट्स. हियर आई प्रिपेयर ए हार्ड कॉपी. इन दिस हार्ड कॉपी आई ऑलरेडी डिस्कस अबाउट दिस थिंग्स एंड राइट आउट दिस. And the second copy, this is the answer key for you for the unit 1 and 2 also. Here I write the exercise in unit 1 and unit 2 exercise. Only I write the answers, follow this and do the exercise of your book. Like exercise 1, here are some common nouns name. तो आपको ये करना है, group them correctly according to the headings below. जैसे कि मैंने लिख दिया people पे artist, mother, places पे temple, थिंग्स पे बॉल, क्राउन, पॉपकॉर्न, पास्ता और एनिमल्स पे कैटरपिलर. तो लेट्स कम टू द एक्सरसाइज 2. अंडरलाइन द कॉमन नाउन्स. आपको ये सेंटेंस पूरा लिख के कॉमन नाउन को अंडरलाइन करना है, लेकिन मैंने सिर्फ यहाँ पे जो कॉमन नाउन है उसको लिख दिए. तो आपको पूरा सेंटेंस लिखते हैं, लिखकर ये बॉय और बुक्स को अंडरलाइन करना है. उसी तरह ये बाकी भी आप करेंगे. यहाँ पे मैंने आंसर लिख दिए, सिर्फ अंडरलाइन करना है. एक्सरसाइज 3, यहाँ पे एक पिक्चर दिया है और इस पिक्चर में जो हो रहा है ये पैराग्राफ पे लिखने को कहा गया है.
हियर इज योर क्लू बॉक्स. आई ओनली राइट आउट द आंसर्स विथ द नंबर्स लाइक आई एम टीना, आई प्ले द वायोलिन, माय ब्रदर प्लेज द ड्रम. आपको ये आंसर को ये पैराग्राफ के साथ मैच करके ये पैराग्राफ को पूरा लिखना है कॉपी में. नेक्स्ट यूनिट टू एक्सरसाइज वन देखिए. राइट द नेम्स ऑफ फाइव बुक्स. वन इज डन फॉर यू. जैक एंड द बीनस्टॉक. मैंने यहाँ पे और बुक लिखे. लिटिल रेड रेडिंग हुड, हैंसल एंड ग्रेटेल, द जंगल बुक, द प्रिंसेस एंड द पी. आप लोग और भी बुक का नाम लिख सकते हो अगर आपको पता है तो. एक्सरसाइज टू पे इन बुक में जो कैरेक्टर है उनका पिक्चर दिया गया है. अगर आप नेट से या अपने पेरेंट्स के हेल्प से पिक्चर को मिल पाएंगे तो यहाँ पे पेस्ट कर लेना. देन एक्सरसाइज थ्री सर्किल द प्रॉपर नाउंस. हियर आई ओनली राइट आउट द प्रॉपर नाउंस. यू हैव टू राइट द सेंटेंस फुल्ली एंड सर्किल द प्रॉपर नाउंस. जैसे कि इट इज स्नोइंग हेविली इन श्रीनगर. तो ये सेंटेंस में आप देख सकते हो श्रीनगर कैपिटल से शुरू हुआ है तो ये होता है प्रॉपर नाउन. तो इसको आपको सर्कल करना है. मैंने यहाँ पे लिख दी है, आपको बस इसको सर्कल करना है मेरे आंसर की को मैच करके. सो डियर स्टूडेंट्स एक्सरसाइज फोर. योर सिस्टर इज सीकिंग एडमिशन इन ए प्ले स्कूल, हेल्प हर फिल अप द फॉर्म. आपके बहन एक स्कूल में एडमिशन लेना चाहती है और ली है. आपको ये फॉर्म फिलअप करने में उनको हेल्प करना है. फर्स्ट उनके नेम लिखना है, सेकंड उनके सरनेम यानी कि टाइटल लिखना है, थर्ड उनके आपके फादर यानी कि आपके बहन के फादर का नेम लिखना है, नेक्स्ट उनका सेक्स यानी कि वो गर्ल है या बॉय है, मेल या फीमेल. गर्ल है तो फीमेल लिखना, बॉय है तो मेल लिखना. डेट ऑफ बर्थ उनका लिखना है, उनका जन्मदिन. नेक्स्ट प्लेस ऑफ बर्थ लिखना है, वो कहाँ पे जन्म हुए थे. नेक्स्ट नेशनैलिटी लिखना है यानी कि हम इंडियन है तो इंडियन लिखना है. यहाँ पे एड्रेस लिखना, आपका एड्रेस खुद का एड्रेस लिखना है. यहाँ पे आपके सिस्टर का हॉबी यानी कि उनको एक्स्ट्रा टाइम पे क्या करना पसंद है वो लिखना है. व्हाई डू यू वांट टू जॉइन दिस स्कूल. वो स्कूल पे क्यों एडमिशन लेना चाहते हैं यानी कि स्कूल के बारे में दो चार लाइन लिखना है. या आप अपने पेरेंट्स के हेल्प से कर सकते हो. उसके साथ साथ मैंने कुछ एडिशनल क्वेश्चन भी दिए. राइट 20 कॉमन नाउन्स एंड 20 प्रॉपर नाउन्स. राइट 5 कॉमन नाउन्स इन ईच ग्रुप. इसका मतलब मैंने यहाँ पे चार ग्रुप बनाई है. एक ग्रुप में 5 कॉमन नाउन लिखना है, जैसे पीपल, मदर, फादर, प्लेसेस, जैसे कि स्कूल या बस स्टैंड जो भी लिखोगे, थिंग्स कोई भी चीजें 5 नाम लिखना और एनिमल्स का 5 नाम लिखना. सो डियर स्टूडेंट्स दिस इज माई होल क्लासेस. इफ यू हैव एनी डाउट देन यू कैन कॉन्टेक्ट मी टू माई नंबर. यू ऑल आर नो अबाउट माई नंबर. I don't write it, but you know about my number. You can call me and contact me. Thank you. Stay home, stay safe.